खांसी। खांसी बच्चे, बूढ़े, जवान किसी भी अवस्था के लोगों को समान रूप से परेशान करती है। खांसी का बहुत ही निरापद आयुर्वेदिक उपाय है, जिसमें हल्दी, रोज की पत्ती, गिलोय, मुलाठी व सेंधा नमक थोड़ा सा और इसमें स्वादानुसार गुड़ मिला करके हम इसको क्वाथ बनाते हैं, काढ़ा बनाते हैं। और जब ये मान लीजिए हम 2 गिलास 3 गिलास पानी में इसको काढ़ा बनाते हैं और उसके बाद में जब ये थोड़ा मात्रा बचे, 250 ग्राम के लगभग बचे, तो हम इसको रख लेते हैं। इसका हम 3 बार प्रयोग करते हैं दिन में, सुबह दोपहर शाम, सुबह दोपहर शाम। इस प्रकार हम करीब 8 से 10 दिन तक प्रयोग करते हैं। तो कैसी भी खांसी क्यों ना हो, तुरंत आराम मिलता